5 लाख महीने का कमाते हैं भाई। ट्रक ड्राइवर है, ब्लॉगिंग करते हैं, अपना ही काम का वीडियो दिखाकर यूट्यूब से 5 लाख महीने का कमाते हैं। आप वीडियो देखिए, पूरा समझ जाइएगा आप। 1 करोड़ से ज्यादा आपने 1 साल में कमाया क्या? और ब्रांड एंडोर्समेंट अलग, जूस सर्कल में बिलबोर्ड भी लगा हुआ है ओप्पो कंपनी की तरफ से। शर्माइए मत, ये देखो आप, ये आपका पैसा है, ये 2 नंबर का पैसा नहीं है जो आप सोच सोच के देखिए बोल रहे हैं। आप जो बोल रहे हैं ना, आप सही बोल रहे हैं, लेकिन एक्चुअली में हमको खुद नहीं पता है, हमारे बच्चों को पता है। सर जो यूट्यूब का इनकम है, जो एडसेंस हमारा था, वो 4 से 5 लाख के बीच है। कभी कभी अगर व्यूज अच्छा है तो उससे भी ऊपर जाता है, 7-8 ऐसा करके। और जो बाकी अभी हम लोग स्पॉन्सर करना अभी से स्टार्ट किए हैं, करीब 1 साल होने वाला है।